अंडे फोड़ो प्राइज जीतो। अरे वाह रिया, क्या टाइटल सोचा है तूने। चलो जल्दी से एक आइटम अंडों में छिपा देती हूँ। ये स्नैक्स हो गया। एक अंडे के अंदर च्युइंगम रख देती हूँ, एक अंडे के अंदर कैंडी रख देती हूँ, एक अंडे के अंदर चॉकलेट रख देती हूँ। रिया दीदी ने दरवाजा क्यों बंद किया है? ये क्या अंडे के अंदर पैसे क्यों छिपा रही है? फिर से एक अंडे में पैसे छिपा दी। ओह अब समझ आया, गेम का सेटअप कर रही है, फिर तो बहुत मजा आएगा। रिया दीदी इतने सारे अंडे कहाँ से लाए आपने? अरे उसे छोड़ यार, मैंने अंडों वाला गेम बनाया है, फिर तो इसके अंदर प्राइजेस जरूर होंगे। हाँ है ना, तो फिर मैं इस गेम को जरूर खेलूंगा दीदी। एकदम इनमें से कोई एक अंडा चूज कर। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ये वाला दीदी। ओके लो अभी से हथौड़े से फोड़ो। अरे वाह हथौड़े से फोड़ना है, देखता हूँ क्या निकलता है। अरे वाह 10 रुपए निकल गया। अबे पहली बार भी 10 रुपए जीत लिया। दीदी यही तो मेरा कमाल है, आप नहीं समझेंगी।